सभी लड़के लोग सभी लोग से पूछता हूँ साउंड चेक कैसा लगा। हेलो भाई, सबका स्वागत है फिर से हमारे एक न्यू ब्लॉग में। तो आज चलते हैं साहिल के घर के पास, वहाँ पर साउंड चेक कर रहे हैं। एक सार वाले भैया का है 4 ठो बेस और साहिल लगाया अपना 4 ठो बेस और 2 ठो टॉप। तो चलते हैं वहीं सुनने के लिए। तो वहीं पहुँच कर मिलता हूँ कुछ देर में। उन लोग साउंड चेक कर रहे थे, तभी कुछ देर में पहुँचूँगा। चलो वहीं पहुँच कर मिलता हूँ और दिखाता हूँ क्या क्या लगा है क्या नहीं। बन रहे वीडियो में। इधर लगा है 8 बेस, नीचे नया 4 बेस है और ऊपर में 4 बेस। इसको कर रहे साउंड चेक। इधर पड़ा है पूरा मशीन और वहाँ पर लैपटॉप, यहाँ से कर रहे साउंड चेक 8 बेस का। बाकी इधर नया लैपटॉप देख रहे हो ना। और बाकी इधर आशीष, बाकी इधर सुनने वाले और केडी ऑपरेटिंग कर रहे हैं। DJ तो अभी आशीष बताएगा साउंड चेक कैसा लगा। आशीष बता कैसा लगा साउंड। टाइट बजा गाइस, देख सकते हैं हम लोग का सेटअप हो रहा है सामने में। सामने में कैसा बजा? टाइट बजा, वाइब्रेशन टाइट है, सब कुछ टाइट है, मतलब अच्छा बज रहा है। और ये अपना हिमांशु भाई आया है अभी देखने के लिए वहाँ रोड साइड से। तो कब जा रहे डीजे बजाने के लिए? तो डीजे बजाने के लिए 3 तारीख को जाएंगे। कहाँ काम है 3 तारीख को? झाड़ी में है। तो बस यही काम करता है यहाँ बोलने वाला घोटाला। इसका अलावा एक 60 साउंड का नीचे वाला 4 बेस है और बाकी साहिल का 4 बेस ऊपर का और टॉप भी उसका है साहिल का। बाकी साहिल का पूरा मशीन है और लैपटॉप भी उसी का है। ये रहा एक 60 साउंड और इधर साहिल साउंड। तो अभी फिर से सुनाएंगे साउंड चेक। अभी डीजल ख़त्म हो गया तो डीजल लेने के लिए गए हैं, तो बन रहे वीडियो में। इधर हम लोग का लैपटॉप आप लोग देखे होंगे, हर वीडियो में देखते होंगे। इधर बोट, सस्ता बोट, बाकी इधर मशीन और बाकी पीछे साइड पूरा तार, पूरा कंसोल बनाए हैं। बस 2 ठो टॉप पे चेक कर रहे हैं। बताना कमेंट में साउंड चेक कैसा लगा। बाकी अभी इसको नया खोले हैं, देख सकते हो। डीजी चालू हो गया है और फिर से साउंड चेक करते हैं। भाई तुम्हें मचाएंगे, क्या मचाएंगे? डीजे बजाएंगे हम। कैसा बज रहा था पहले ये बता तू। बहुत अच्छा बज रहा था। वाइब्रेशन कैसा था? बहुत खतरनाक वाइब्रेशन था। ऐसा लग रहा था कि मैं उड़ जाऊंगा। राज निवास खा लो गाइस। एक बार साउंड चेक कंप्लीट हो गया, अभी फिर से करेंगे। केटी बढ़िया पंच वाला गाना लगाना।
बताओ कमेंट में कैसा लगा साउंड चेक। अभी तीरथ आया है घूम के। कहाँ से आया भाई? सरकारी कहाँ से आया तू? सरकारी स्कूल से आया है। सरकारी स्कूल से। ट्यूशन देके अभी कैसा बज रहा है? बजने के लिए तो बहुत अच्छा बज रहा था। वाइब्रेशन ठीक है पर डीजे में पंच नहीं निकल रहा है। थोड़ा पंच रहता तो और मजा आता। मजा आता ना। और तीरथ तू बता, वाइब्रेशन और कहे नहीं बोलता है बे? तो ये प्यार मोहब्बत के चक्कर में पड़ गया इसी से। बाकी देख सकते हो इसका स्प्लेंडर इसी में घूमता है। यार में घायल हो गया है। कहाँ तो जाता है ये? कहाँ जाता है यार? इधर क्या तो बोलते हैं। बाकी उधर लड़के लोग सेटअप फिर से लगा रहे हैं इधर उधर कर। बाकी साउंड चेक कंप्लीट हो गया। अब चलते हैं घर। बाकी इधर सभी लड़के लोग सभी लोग से पूछता हूँ साउंड चेक कैसा लगा। कैसा लगा केडी? ऑपरेटर यही था। खुला एरिया में कहाँ पता चलेगा कैसा पता चलेगा बेस पता ते बता कैसा था तू, बस इतना बता। ठीक तो बज रहा है। ठीक बज रहा है। बाकी काशी का तो रिव्यू सुन लिए, तीरथ का भी सुन लिए। छोटू का तो वो नहीं बताने के लिए शर्माता है। बाकी इधर कोई बताना चाहता, बहुत हार्ड बजा। बाकी यही लड़का कॉन्फिडेंस के साथ बोला है पहली बार। एकदम बोले तो कमजोर हो गया वजह। तो गाइस सब चलते हैं घर। बताओ मेरा वीडियो कैसा लगा। तो अच्छा लगा तो लाइक करना, सब्सक्राइब करना, कमेंट करना और मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। बाय बाय।